कलाम नसीर अहमद नासिर। पूछती है नज़्म क्या है, नज़्म उसकी खूबसूरत नाक है, तरबूज की काशों से दोनों होंठ उसके नज़्म हैं। आँखों में फैला साफ सुथरा आसमां भी नज़्म है, गहरे सलेटी बादलों जैसे घुनेरे बाल उसके, और पेशानी उफ्क सी भी नज़्म है। रे ना रे ना रे रे ना। नज़्म बच्चों की शरारत, नज़्म बूढ़ी औरतों की गुफ्तगू है, नज़्म अच्छे दोस्तों के साथ गुजरी शाम है, नज़्म वेटिंग लाउंज में बैठी मुसाफिर लड़कियों के हाथ का सामान है। पार्कों में सैर करते खेलते पिकनिक मनाते लोग सारे नज़्म के किरदार हैं। नज़्म सैनिटोरियम की सीढ़ियों पर जिंदगी की धूप है, नज़्म उरियां पोस्टर है, नज़्म जिप्सी गर्ल है। नज़्म वंडरलैंड है, नज़्म नीली झील है, आबी परिंदे की चट्टानों से फिसलती चीख है, नज़्म वाटरफॉल है, नज़्म चारों मौसमों की सिम्फनी है, नज़्म उजली बारिशों का गीत है, नज़्म कबड़ी रेनबो है। रे ना रे ना रे ना रे ना। बोस्निया के सारे बच्चे नज़्म के अल्फाज हैं, इज्तिमाई आबरू रेजी से पहले औरतें भी नज़्म की तमहीद थीं, अब मुकम्मल नज़्म हैं। रे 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 ना रे ना रे ना रे रे ना रे ना रे ना। टॉर्चर चेंबर में कैदी की घुटी सी चीख भी तो नज़्म है, कश्मीर की बर्फाब वादी में लहू की आग भी तो अब नज़्म बनती जा रही है, भूख से मरता हुआ सोमालिया भी नज़्म है, पीस कीपिंग सोल्जर की लाश का ताबूत जिंदा नज़्म है। देना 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 देना। पूछती है नज़्म क्या है, क्या बताऊं मैं कि उसकी नज़्म लिखती उंगलियां भी नज़्म हैं, नज़्म उसके हाथ की तहरीर है, नज़्म उसकी खूबरू तस्वीर है, नज़्म उसके ब्राउन सैंडल, नज़्म उसके पाँव की तकदीर है, जानती है कासनी कपड़ों में बिल्कुल नज़्म लगती है मुझे वो,
फिर भी मुझसे पूछती है, नज्म क्या है? जे नाज नाज